तो दोस्तों, आज मैं आपको बताऊंगा गेम सेंस जो सी गेम साउंड आती है वो उसका क्या फायदा है। देखना, मुझे यहाँ पे मैं पॉड को ढूंढ रहा था लेकिन मुझे यहाँ पे गाड़ी की साउंड आती है और मैं जा देता हूँ उन पे रश कर देता हूँ। ये देखा, साउंड आया, मैंने रश किया, एक भाई को डैमेज किया, सीधा उनके मुंह पे चला गया। उनको पता ही नहीं था कि भाई कहाँ से मारूं। और ये है अभी बॉट ही थे तकरीबन। और ये देखना, इजीली 1v2 कर दिया है। अगर आपकी गेम साउंड जो ठीक होगी ना, आपके ईयरफोन से ठीक होंगे, तो आप इजीली 1v2 1v4 क्लच कर सकते हैं। इसमें कोई मुश्किल की बात ही नहीं है।